Everyone, welcome back to my channel Manurata. Today I'm gonna be showing you my parrots. Yes. तो ये जो पैरट्स होते हैं इस नस्ल के, इस तरह के, इन्हें बजीज़ कहते हैं। तो वलीद के दो ब्लू वाले हैं, एक का नाम मर्तगल रखा है उसने, एक का नाम स्नोई, और मेरा ये ऊपर बैठा है। इससे बिल्ली ने हमला कर दिया था, इस बेचारे की दुम थोड़ी सी कट गई, उस बिल्ली ने काट दी पर मरा नहीं, शुक्र है। इसका नाम शाइनी है, और वो जो पीछे येलो वाला बैठा है, फुल येलो कलर है, उसका नाम स्माइली है। और ये इनका पिंजरा है जिसमें इन्होंने गंद मचाया हुआ है। और ये इनका झूला है, इस पे झूले लेना बड़ा पसंद करते हैं। ये इनके हाउसेज हैं छोटे छोटे, यहाँ पे इनका खाना है, इनको बाजरा देते हैं। और पानी वाली जगह भी है। हाँ, थोड़ा बाजरा भर के लेके आते हैं। नहीं, सही है अभी के लिए। और गाइस ये फ्रेश बाजरा है। यस। अच्छा, और फिर हमने इस साइड इन्हें वाटर दिया हुआ है, क्योंकि वाटर परिंदों को प्यास लगती है बहुत ज़्यादा, और इसलिए। तो ये हमारे परिंदे हैं, और ये बहुत क्यूट है। मैं आपको बताती हूँ ये हमने कहाँ से लिए हैं, अगर कोई लेना चाहिए तो। ये हमने टोरंटल मार्केट से लिए थे, जब कोरोना बहुत पीक पे था ना, तब हमने लिए थे। हाँ, आप लोग लग रहे होंगे ये तोते कोई ये चार हैं, ये मामूली नहीं, आपको पता है। ये बहुत अच्छे तोते हैं, ये बहुत अच्छे तोते ये बहुत अच्छे हैं, तंग नहीं करते बिल्कुल भी। हाँ, शोर करते हैं बहुत ज़्यादा, लेकिन नहीं करते। और इन्हें टीवी देखना बहुत पसंद हाँ, है, और इनको किचन में और लिविंग रूम में रहना बहुत पसंद है, क्योंकि ये रखे हैं तो ये चुप हो जाते हैं एकदम से। और इनको लिविंग रूम में और किचन में रहना बहुत पसंद है, क्योंकि जब ये पहली बार आए थे तब वहीं रहे थे। और वली तो भी परिंदों की क्या चीज़ अच्छी लगती है, फर, आईज़ या फिर बीक। मुझे सबसे ज़्यादा ये चीज़ लगती है, इनका सर बड़ा ऊपर से क्यूट होता है, सॉफ्ट। मुझे इनके डिज़ाइंस बहुत अच्छे लगते हैं। देखो कितने प्यारे डिज़ाइन हैं, मैं आपको करीब करके बस अल्लाह ताला की कुदरत है। वही। ओ देखो क्या कर रहे हैं। तो गाइस, दीज वर आर पैरट्स। अभी मेरे डॉग आएगा तो हम उस पर फुल इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाएंगे, बल्कि उसके साथ ही वीडियोस बनाया करेंगे। तो अल्लाह हाफिज़, होप यू लाइक माई पैरट।